नमस्कार दोस्तों, आज मैं लेके आया हूँ FRP टूल का कलेक्शन, जिसकी डाउनलोड लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको सेटअप को इंस्टॉल कर लेना है, क्रिएट डेस्कटॉप शॉर्टकट को टिक करना है और नेक्स्ट करना है। सेटअप हो जाएगा और डेस्कटॉप पे इसका शॉर्टकट भी बन जाएगा। इसमें मैंने स्प्रेडट्रुम FRP और एक्सिनोस और क्वालकॉम सैमसंग FRP, यूरेका FRP टूल और लेनोवो Xiaomi मोटो के मल्टी टूल हैं, जिनमें नॉर्मली फास्ट फूड में FRP होने वाले टूल हैं। तो देख लीजिए, ये शॉर्टकट बन गया है इस तरह से। फर्स्ट में ओपन कर लेते हैं इसको। लेनोवो Xiaomi मोटो यूफोरिया और डीप FRP, ये सारे टूल जितने भी हैं लगभग FRP के लिए हैं और फास्ट बूट और डाउनलोड मोड के लिए हैं। डाउनलोड मोड में तो सैमसंग वाले होंगे, अदरवाइज सारे फास्ट बूट में होंगे। ये है आपका स्प्रेडट्रुम FRP टूल। देख लीजिए, डाउनलोड लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहां से डाउनलोड कर लीजिए और प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें।